आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे पास बजाज पल्सर 180 सीसी की बाइक रिपेयर होने के लिए आ गई है। ये जो बाइक है दोस्तों, इसमें हम सर्विस करेंगे और इसमें जो है इंजन नॉइज प्रॉब्लम आ रही है, उसको हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे जो नॉइज है दोस्तों इंजन से आ रही है वो है टाइमिंग चैन इस बाइक का खराब हो गया है। तो अगर आपकी बाइक बजाज पल्सर का टाइमिंग चैन खराब हो जाता है तो आपको किस तरीके से पता लगाना है टाइमिंग चैन खराब है, ये हम आपको इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन देंगे और इसका जो टाइमिंग चैन है दोस्तों उसको चेंज करके दिखाएंगे। अभी हम आपको इसका जो साउंड है इंजन का उसको सुना देता हूँ किस तरीके से निकल कर आ रही है। इसके बाद दोस्तों इसको हम डिसेबल करते हैं इसका टाइमिंग चैन डालने के लिए। सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेंगे इस बाइक को। देख सकते हैं दोस्तों हमने बजाज पल्सर 180 को कर लिया है स्टार्ट और इसमें आप सुनेंगे इंजन की जो साउंड है बहुत ही ज़्यादा सुनने को मिल रहा है। अगर इस तरीके से आपके बजाज पल्सर 180, 220, 150 में दोस्तों साउंड आ रहा है तो आपको बताना चाहेंगे आपको इसमें सबसे पहले टेंशनर चेक कराना पड़ता है। तो अभी हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आप इसका जो साउंड है टाइमिंग चैन का सुन लें किस तरीके से इसमें से निकल कर आ रहा है दोस्तों जो इंजन से साउंड है। तो अभी हम आपको बता देते हैं दोस्तों, अगर इस तरीके से आपके बजाज पल्सर 180 में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको इसमें जो है सबसे पहले टेंशनर चेक करना पड़ेगा। टाइमिंग चैन टेंशनर हम चेक करेंगे। अगर टाइमिंग चैन टेंशनर दोस्तों खराब हो जाता है तो जो है इस तरीके से साउंड निकलने शुरू हो जाता है। तो आप सबसे पहले इसमें जो देखेंगे टाइमिंग चैन टेंशनर लगा हुआ है, इसमें 2 बोल्ट लगा होता है दोस्तों 8 नंबर का। इसको हम ओपन करेंगे और इसका जो टेंशनर है इसको बाहर को निकाल लेंगे। तो फटाफट हम इसका जो टेंशनर है इसको ओपन कर लेते हैं और आपको इसका जो टेंशनर है इसको चेक कराते हैं। तो अभी आप देखेंगे दोस्तों ये है नरेश भाई, अभी आपको इसका जो टेंशनर है टाइमिंग चैन का उसको ओपन करके दिखाने वाले हैं। देख सकते हैं ओपन किया जा रहा है। फाइनली दोस्तों इसका जो 8 नंबर का 2 बोल्ट है इसको हमने कर लिया है ओपन। तो अभी हम आपको इसका जो टाइमिंग चैन टेंशनर है इसको बाहर निकाल कर दिखाते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हम बाहर निकाल लेंगे और देखेंगे दोस्तों हमने इसका जो टाइमिंग चैन टेंशनर है इसको कर लिया है रिमूव। अब इसमें आप देखेंगे दोस्तों इसका जो टाइमिंग चैन टाइट करता है बिल्कुल डाउन हो गया है। अगर इस तरीके से डाउन हो जाता है तो दोस्तों जब हम स्टार्ट करेंगे टाइमिंग चैन की साउंड आएगी। तो अभी इसको ओपन करके लगाकर चेक कराएंगे। अगर इसका जो टाइमिंग चैन है खराब होगा तो उसको हम आपको बता देंगे किस तरीके से पता लगा सकते हैं। फिलहाल अभी आप देखेंगे इसका जो टाइमिंग चैन जहां से टाइट करेगा बिल्कुल डाउन हो गया है। तो इसको अभी हम आपको ओपन करके दिखाते हैं। आपने टाइमिंग चैन टेंशनर देखा दोस्तों, इसका जो टाइमिंग चैन टाइट करता है बिल्कुल बैठा हुआ है। तो अभी हम इसको ओपन कर लेंगे। इसको ओपन करने के लिए आपके पास पेचकस होना चाहिए, हमारे पास पिन है देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से रोटेट करके इसको हम ओपन करेंगे टेंशनर को और इसको इसके बाद फिटिंग करेंगे दोस्तों। इसका जो टाइमिंग चैन है वो खराब है कि नहीं हम किस तरीके से एक पता लगा सकते हैं, चलो हम आपको दिखाते हैं। तो देखा आपने इसका जो टेंशनर है दोस्तों इसको हमने ओपन कर लिया है। अब हम इस टेंशनर को किट के अंदर फिटिंग करेंगे। किट में कुछ इस तरीके से आपको फिटिंग करना है। अगर आपके बाइक का जो टाइमिंग चैन है दोस्तों खराब होगा तो जो टेंशनर है बैठेगा नहीं। तो आप देख सकते हैं बड़े ही आसानी से इस किट के अंदर जो है टेंशनर बैठ रहा है। तो इसका मतलब हुआ दोस्तों इसका जो टाइमिंग चैन है वो खराब हो गया है। अगर आपके बाइक का जो टाइमिंग चैन है दोस्तों साउंड कर रहा है तो आपको सबसे पहले मैकेनिक के पास ले जाकर इस टेंशनर को ओपन कराना है। इसके बाद टेंशनर चेक करें दोस्तों। अगर टेंशनर पूरा जो है इसका ओपन है तो आप इसका जो टाइमिंग चैन है उसको चेंज कराएं। अगर टेंशनर का जो आप फेस देख पा रहे हैं डाउन हो जाता है तो आपको जो टेंशनर है उसको चेंज कराना है। तो फिलहाल इसको रखते हैं साइड में। अब हम आपको बताते हैं दोस्तों इसमें टाइमिंग चैन हम किस तरीके से डाल सकते हैं। तो टाइमिंग चैन डालने के लिए इसका जो क्लच कवर है इसको ओपन करना पड़ेगा, आपको क्लच असेंबली निकालना पड़ेगा। इसके बाद जाकर इसका टाइमिंग चैन चेंज होता है दोस्तों। और जो इसका हेड कवर देख पा रहे हैं इसको भी हम करेंगे रिमूव और इसके बाद इसका जो टाइमिंग चैन है उसको बाहर निकालते हैं और आपको दिखाते हैं जब आप टाइमिंग चैन पल्सर 180 का चेंज करते हैं तो आपको दोस्तों क्या क्या ओपन करना पड़ता है और क्या क्या चेक करना पड़ता है, सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो फटाफट इसका जो टाइमिंग चैन है दोस्तों उसको हम कर लेते हैं चेंज और आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। फटाफट इसका क्लच असेंबली ओपन करेंगे। ओपन करने से पहले दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें दोस्तों। हम आपके लिए बाइक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यूट्यूब पर लेकर आते रहते हैं। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बाइक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यूट्यूब पर मिलती रहेगी। और आपको दोस्तों बाइक में कोई भी स्पेयर पार्ट चाहिए तो आ सकते हैं मेरी शॉप पर। हमारे पास सारे स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल हैं सारी बाइकों के। तो अभी हम आपको और दिखा देते हैं दोस्तों, हमारे पास स्टिकर्स भी अवेलेबल हैं देख सकते हैं। सारे स्टिकर्स मिल जाते हैं। कोई भी डिज़ाइन कराना है तो आपको डिज़ाइन करके दे देंगे स्टिकर। तो सारे वर्क करते हैं बाइक से रिलेटेड, आ सकते हैं आप मेरे शॉप पे। तो मेरे चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब हम आपको इसका जो बजाज पल्सर का क्लच चैम्बर और हेड कवर है दोस्तों उसको रिमूव करके दिखाते हैं।
फाइनली दोस्तों आप चेक करेंगे इसका जो टाइमिंग चेन है इसको हमने निकाल लिया है बाहर को। अब हम आपको इसमें चेक कराते हैं दोस्तों, जब आप टाइमिंग चेन चेंज कर रहे हैं, ओपन कर रखे हैं दोस्तों टाइमिंग चेन बाहर को, तो आपको क्या क्या चेक करना है। सबसे पहले आप टाइमिंग चेन चेक कर ले। ये है दोस्तों टाइमिंग चेन। जब आप टाइमिंग चेन चेंज कर रहे हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंजन से साउंड आ रही है, तो आपको इसका जो कैम शाफ्ट है इसको भी चेक करना पड़ता है। तो इसका जो कैम शाफ्ट है आप देखेंगे बिल्कुल ठीक है। तो इसके साथ साथ इसका जो रॉकर है दोस्तों, रॉकर को भी हम चेक कर लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये है रॉकर इसमें लगा हुआ है, जो आप हेड कवर देख पा रहे हैं। तो रॉकर को आपको चेक करना है दोस्तों। इसमें पहले जो रोलर लगा हुआ है इसमें आपको पहले चेक कर लेना है। इसके बाद देखेंगे दोस्तों रॉकर और इसका जो कैम शाफ्ट है बिल्कुल ठीक है। तो इसका जो टाइमिंग चेन है, टाइमिंग चेन चेंज करेंगे। और साथ साथ आपको जब टाइमिंग चेन चेंज कर रहे हैं तो आपको इसमें चैन पैड देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसको हम चैन पैड बोल सकते हैं। तो इस चैन पैड को अभी हम बाहर को निकालते हैं और आपको चेक कराते हैं किस कंडीशन का बना हुआ है। जो इसमें चैन पैड आप देख सकते हैं लगा हुआ है। तो अभी हम इसको 5 mm एलकी से दोस्तों इस चैन पैड को ओपन कर लेंगे। 5 mm एलकी बोल्ट आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने कर लिया है ओपन। अब इसका जो चैन पैड है इसको हम बाहर को निकाल लेंगे और देखेंगे दोस्तों, हमने बाहर को निकाल लिया और इसकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रखा है इस चैन पैड का। इसमें देख सकते हैं टाइमिंग चैन चल चल के दोस्तों इसका जो चैन पैड है इसको ख़राब कर दिया है। तो इस चैन पैड को हम करेंगे चेंज। जब भी दोस्तों आप टाइमिंग चेन चेंज कराते हैं तो इसको आप ज़रूर चेक कराएं। अगर ख़राब है तो इसको आपको चेंज कराना पड़ता है। तो इसको आपको पूरा सेट चेंज कराना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं एक चैन पैड यहाँ पे लगा हुआ है दोस्तों हेड में, इसको भी हम हेड ओपन करेंगे और इसके बाद इसको बाहर निकालेंगे। तो जब भी आप चैन पैड चेंज करा रहे हैं तो आपको हेड ओपन कराना पड़ेगा दोस्तों। देख सकते हैं एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट को हम ओपन कर लेंगे और इसके बाद हेड ओपन करने के लिए यहाँ पे जो कार्बोरेटर में देख सकते हैं मैनीफोल्ड का कलम पे इसको ओपन करेंगे। इसके बाद हेड बाहर आ जाएगा। जो पैड है इसके बाद निकाल के आपको चेक कराते हैं। दोस्तों आपने देखा इसका जो हेड असेंबली है इसको हमने ओपन कर लिया। अब इसका जो चैन पैड है इसको हम बाहर को कुछ इस तरीके से निकाल लेंगे। इसका जो चैन पैड है दोस्तों इसको हम पूरा सेट चेंज करेंगे। जब आप सेट चेंज कराते हैं तो इसका जो हेड असेंबली है इसको ओपन करके इसको निकलवाना पड़ता है। तो अभी इसको हम चेंज कर लेंगे। हमने आपको बताया जब आप टाइमिंग चैन चेंज कर रहे हैं तो आपको क्या क्या दोस्तों चेक करना है, तो सारी इन्फॉर्मेशन दे दिया। तो अभी हम इसमें जो है दोस्तों सफाई करते हैं। जो हमने हेड असेंबली ओपन कर रखा है तो इसमें देखेंगे काफ़ी ज़्यादा मिट्टी वगैरह लगी हुई दोस्तों, और क्लीनिंग करते हैं अच्छी तरीके से। आपको मैं क्लच साइड चेक करा देता हूं। तो जब भी आप टाइमिंग चेन चेंज करा रहे हैं तो आपको क्लच साइड दोस्तों अच्छी तरीके से क्लीनिंग करना है। तो इसके बाद इसमें जो ऑयल वगैरह है दोस्तों उसको भी चेंज करें। अगर इस कंडीशन का आपके बाइक का इंजन बना हुआ है तो इसका जो इंजन ऑयल वगैरह है उसको हम कंप्लीट चेंज करेंगे। अभी हम आपको दिखा देते हैं दोस्तों इसमें हम कौन कौन सा पार्ट्स डाल रहे हैं और इसको अच्छी तरीके से क्लीनिंग करते हैं। इसके बाद हम इसको फिटिंग करके आपको इसका जो साउंड है इंजन का उसको सुनाते हैं। अब मैं आपको दोस्तों इसमें कौन कौन सा स्पेयर पार्ट्स डाल रहे हैं वो हम आपको दिखा देते हैं। अगर आपके पास बजाज पल्सर 180 बाइक है और टाइमिंग चैन वगैरह या क्लच प्लेट डाल रहे हैं तो इसमें आपको सबसे पहले हम दिखाते हैं सारे स्पेयर पार्ट्स निकाल रखे हैं। इंजन ऑयल की बात करते हैं तो 1.2 लीटर आपको इंजन ऑयल की क्वांटिटी डलाना है पल्सर 180 में। और जो हम इंजन ऑयल डाल रहे हैं दोस्तों इसकी MRP 655 रुपये है। बात करते हैं क्वान्टिटी 1.2 लीटर देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। और 20W50 3100 गोल्ड इसका जो है सीरीज है। और बात कर लेते हैं दोस्तों, ये है क्रैंक गियर। क्रैंक गियर हम आपको बताते हैं किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। आप जब टाइमिंग चैन डाल रहे हैं तो टाइमिंग चैन डालते हुए दोस्तों आपको क्रैंक गियर भी चेक करना पड़ता है। इसको अनपैकेट करते हैं और आपको दिखाते हैं इसको आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं। चेक करें दोस्तों, इसका जो क्रैंक गियर है इसको हमने अनपैकेट कर लिया है। अब इसमें हम आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे। जब आप टाइमिंग चेन चेंज कर रहे हैं तो आपको दोस्तों इसका जो क्रैंक गियर है इसको भी चेक करना पड़ता है। अगर क्रैंक गियर जो है टाइमिंग चेन चेंज कर रहे हैं तो चेक करें दोस्तों, यहाँ पे जो है क्रैंक का जो टीथ तक देख पा रहे हैं क्रैंक गियर का घिसा नहीं होना चाहिए। अगर घिसा हुआ है तो आप क्रैंक गियर को आप चेंज कर दें। तो अभी हमारे पास न्यू पीस है, जो हमारे पास बजाज पल्सर 180 का क्रैंक गियर है दोस्तों, वो भी बिल्कुल ठीक है। तो अभी हम आपको समझाने के लिए बता रहे हैं कि आपको इसका जो क्रैंक गियर है इसको भी चेक करना पड़ता है। तो इसको रखते हैं साइड में। अब मैं आपको इसमें इन्फॉर्मेशन देता हूं दोस्तों। इसका जो टाइमिंग चैन पैड है देख सकते हैं, इसको भी हम न्यू डाल रहे हैं। अब आपको और चेक कराते हैं दोस्तों। इसका देख सकते हैं ये है टेंशनर प्रीकोल कंपनी का, इसमें हम टेंशनर फिटिंग करेंगे। बात करते हैं इसका जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन देख सकते हैं रोल ऑन कंपनी का हम टाइमिंग चैन इसमें फिटिंग करेंगे। और इसका जो लिंक है दोस्तों 98 लिंक का आपको टाइमिंग चैन देखने को मिलता है बजाज पल्सर 180 सीसी का।
तो दोस्तों अभी जो पार्ट्स खराब है उसको हम बजाज पल्सर 180 में फिटिंग कर लेते हैं और आपको इसमें टाइमलेस में दिखाते हैं दोस्तों फटाफट, और इसका जो इंजन का साउंड है उसको सुनाते हैं। फाइनली दोस्तों इसका जो बजाज पल्सर 180 का टाइमिंग चैन है इसको हमने डालकर कंप्लीट कर दिया, सर्विस कर दी। अब मैं आपको इसका जो साउंड है इसको सुनाऊंगा। तो सबसे पहले हमने इग्निशन को ऑन कर लेना है, इसके बाद हम आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं इग्निशन को ऑन किया दोस्तों। अब इसमें जो आपने साउंड सुना था उसको सुनाते हैं। पहले किस तरीके से साउंड आती थी, अब इसका हमने टाइमिंग चैन वगैरह डाल दिया है। तो देख सकते हैं स्टार्ट कर लिया है और इसका जो साउंड है दोस्तों बिल्कुल साइलेंट साउंड हो गया है। चेक करें आप, इसकी जो साउंड है काफ़ी अच्छी स्मूथनेस साउंड निकल कर आ रही है दोस्तों। तो अभी हम इसको ऑफ कर लेते हैं और इसके बाद फिर से स्टार्ट करके आपको एक बार चेक करा देते हैं। तो इसकी स्टार्टिंग भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो इसकी जो साउंड है आप सुन सकते हैं, काफ़ी प्यारी साउंड निकल कर आ रही है दोस्तों बजाज पल्सर 180 से। तो आपने इसमें पहले साउंड सुना था, बहुत ही ज़्यादा इसमें नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही थी टाइमिंग चैन की। तो हमने इसका जो टाइमिंग चैन है उसको चेंज किया, चैन पैड चेंज किया, टेंशनर चेंज किया, इंजन ऑयल चेंज कर दिया और क्लच की पैकिंग चेंज किया, हेड की टिक्की चेंज किया। तो इसमें जो प्रॉब्लम था दोस्तों उसको हमने सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है और आप साउंड सुन सकते हैं। साउंड इसका काफ़ी अच्छा सुनने को मिल रहा है इस बजाज पल्सर का। आपने दोस्तों बजाज पल्सर 180 का टाइमिंग चैन का साउंड सुना, काफ़ी स्मूथनेस साउंड आ रहा है जो इसमें हमने वर्क किया। तो अगर आपके बाइक में इस तरीके से दोस्तों टाइमिंग चैन की प्रॉब्लम आती है तो आपको क्या क्या चेक करना पड़ता है, सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है दोस्तों इस वीडियो में। तो हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे देने के बाद दोस्तों बताना चाहेंगे, अगर आपको किसी भी बाइक से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। आपको हमने बजाज पल्सर 180 में टाइमिंग चैन के बारे में इन्फॉर्मेशन दिया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए मैं वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।